राज्य में वेलमार्क लो प्रेसर रो प्रभाव राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा आज 6 जिला को रही येलो वार्निंग। तेबे आसंतु देखिबा कौन रही पाणीपाग रिपोर्ट। तेबे वीडियो को देखा पूर्व प्रथमे चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु आ पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को बजाइ दियंतु। वेलमार्क लो प्रेसर प्रभाव में राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा जारी रही। तेबे वेलमार्क लो प्रेसर पश्चिम दिगरे गति करी पश्चिमबंग झारखंड और बिहार मध्य देई अतिक्रम करिवार संभावना। एही लघुचाप प्रभाव में ओडिशार केतेक जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा सहित गोटे दुईटी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। आज 6 जिला को पाणीपाग केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, बलांगीर और नुआपड़ा जिला येलो वार्निंग जारी होइछि। एही जिल्लार गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही। अपर पक्षरे गतकालीर स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र आज बांग्लादेश उपकूल और संलग्न पश्चिमबंग में सक्रिय रही। या सहित जड़ित घूर्णिबलय वायुमंडल मध्यभाग जाए लंबी। आसंता 24 घंटा मध्य लघुचापटी पश्चिम मुहां होई पश्चिमबंग, झारखंड और बिहार मध्य दे अतिक्रम करिवार संभावना रही। एही लघुचाप प्रभाव में आसंता 48 घंटा मध्य ओडिशार केतेक जिल्लार अधिकांश स्थान में हालुकार मध्यम धरणर वर्षा हेबा सह गोटे दुईटी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना। संभाव्य स्थिति को देखि आज अगस्ट 1 तारिख जाए पाणीपाग विभाग पक्षर जारी करा जायछि येलो वार्निंग। आज आसंता काली पर्यंत 6टी जिला को एवं काली अगस्ट 1 तारिख पर्यंत 3टी जिला को येलो वार्निंग सतर्क रहिबाकू कुहा जायछि। तेबे आज सकाळ 8 रु आसंता काली 8 मध्यरे सकाळ 8टा मध्यरे सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, बलांगीर, नुआपड़ा जिलार गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षार संभावना रही। एही सब जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। सेही भली आसंता काली 8टा बेलू 1 तारिख सकाळ 8टा पर्यंत सुंदरगढ़, देवगढ़, केन्दुझर जिलार गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षार संभावना रही बोली कहिसंती भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र निर्देशक HR विश्वास। तेबे समुद्र अशांत रहिबारु मत्स्यजीवी को समुद्र को जीवाकू बारण करा जायछि। लगाण वर्षा प्रभाव तलुआ अंचल में पानी जमिबा सह गमनागमन में समस्या सृष्टि हेबो बोली कहिछि पाणीपाग विभाग। तेबे यह वर्तमान समय सबठारु बड़ खबर। राज्य में आरंभ हो जायछि वर्षा। तेबे आपणक अंचल में आज पाग केमिति अछि, वर्षा होइछि कि नाही निहाती हमको कमेंट सेक्शन में जणांतु। आगु को एंती पाणीपाग रिपोर्ट जानिया पई हेले चैनल को सब्सक्राइब करिकि पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को बजाइ दियंतु। वीडियो को लाइक कमेंट से निश्चित करंतु। से पर्यंत मु रहिली नमस्कार।